दोस्तों, मैं हूं आप लोगों का होस्ट घरेलू नुस्खे विदाई कि आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे अपने कांचे को आप लोग ख़त्म कर सकते हो। और जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। हर किस्म की कांसी के मरीज़ के लिए आप लोगों ने क्या करना है, पहला टिप्स ये है कि आप लोगों ने हर कांसी को कैसे ख़त्म करना है। इसके लिए आप लोगों ने क्या करना है, शहद को चाटते रहें। इससे आप लोगों के गले में दर्द होगा और खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। हर किस्म का दर्द इससे आप लोगों का ख़त्म हो जाएगा और खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। और दूसरा टिप्स ये है कि अगर आप लोगों को काली खांसी हो तो इसको आप लोगों ने मुनासिब मिकदार में सौंठ यानी खुश्क अदरक लेना है और खालिश शहद पर आप लोग चढ़क दे। और इसको आप लोगों ने किस तरह इस्तेमाल करना है कि इसको आप लोगों ने रोज़ाना 7 दिन तक इस्तेमाल करना है। इससे आप लोगों की काली खांसी, किस तरह की खांसी भी होगी, वो आप लोगों की ख़त्म हो जाएगी। तो ये थे आप लोगों के लिए 2 बेहतरीन टिप्स। अपने दोस्तों के साथ ये मालूमात शेयर करें। ओके, बाय बाय।